YouTube की गोल्डन प्ले बटन के अंदर क्या होता है, चलिए इसे वाटर जेट की मदद से काट के देखते हैं। लेकिन मैं नहीं काटने वाला क्योंकि मेरे पास तो सिल्वर प्ले बटन भी नहीं है। अगर आपको लगता है कि गोल्डन प्ले बटन गोल्ड से बना हुआ होता है तो फिर आपको थोड़ा सा डिसअपॉइंट होना पड़ेगा। ये गोल्ड से नहीं बल्कि गोल्ड प्लेटेड ब्रश यानी पीतल से बना हुआ होता है और इसका बेस YouTube की गोल्डन प्ले बटन के अंदर क्या होता है, चलिए इसे वाटर जेट की मदद से काट के देखते हैं। लेकिन मैं नहीं काटने वाला क्योंकि मेरे पास तो सिल्वर प्ले बटन भी नहीं है। अगर आपको लगता है कि गोल्डन प्ले बटन गोल्ड से बना हुआ होता है तो फिर आपको थोड़ा सा डिसअपॉइंट होना पड़ेगा। ये गोल्ड से नहीं बल्कि गोल्ड प्लेटेड ब्रश यानी पीतल से बना हुआ होता है और इसका